दोस्तों ये सारे जोम्बी बिल्ली और बंदर का पीछा करने लगते हैं। तभी बंदर जोम्बियों के चपेट में आ जाता है, जिससे बंदर भी जोम्बी बन जाता है और बिल्ली को दौड़ाने लगता है। बेचारी बिल्ली किसी तरह से एक गाड़ी में बैठ जाती है और अपने दोस्ती के बारे में सोचने लगती है और रोने भी लगती है। तभी बिल्ली को जोम्बी चारों तरफ से घेर लेते हैं। इधर बिल्ली घबरा जाती है और भागने लगती है, लेकिन बिल्ली भाग नहीं पाती और वहीं पर गिर जाती है। तभी जोम्बी बंदर गाड़ी को तेजी से लेकर आता है और सारे जोम्बी को मार देता है, जिससे बिल्ली की जान बच जाती है। लेकिन बंदर पहाड़ों से नीचे गिर जाता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। लेकिन आपने इस छोटी बिल्ली के लिए एक लाइक भी नहीं किया।